आजकल सर्दी जुकाम की वजह से लोग काफ़ी मोटा खर्च करते हैं इसे ठीक करने के लिए, लेकिन इसका देसी सिंपल इलाज है जो घर में कर सकते हैं। अदरक का एक टुकड़ा लेकर के उसे भून लें, उसके बाद उसे छिलकर छोटे छोटे टुकड़े करके उसका पेस्ट बना लें। आग पर करीबन 5 मिनट गर्म करें और इसके बाद उसमें थोड़ा सा 100 ग्राम गुड़ मिला लें और दोबारा पका लें। जब इसका पेस्ट बन जाए तो इसमें 1 चम्मच काला नमक, 1 चम्मच हल्दी डालकर अच्छे से पकाएं और डिब्बे में रख लें। जब भी गले में खराश, बलगम, सर्दी जुकाम हो, 1 चम्मच खा लेना। सर्दी जुकाम जीवन भर के लिए खत्म हो जाएगा।